Is it possible to learn watercolor nature painting from zero? I am finding out. Hi, I am the artist of this page, and this is me learning to paint nature with watercolors. This book will guide me through my watercolor journey. आप भी मेरे साथ सीख सकते हो। इसमें वाटर कलर बेसिक्स लाइक कौन से ब्रशेस नेचर पेंटिंग के लिए यूज़ करने हैं, बेसिक टेक्निक्स, स्टेप बाय स्टेप ट्रीज, प्लांट्स, फ्लावर्स एंड एनिमल पेंटिंग का गाइड दिया है। सिंपल फॉन्ट्स ये फर्स्ट चैप्टर है, तो वहीं से स्टार्ट करूँगी मैं। धीरे धीरे फिर आगे बढ़ेंगे। ये सब सीखते सीखते कुछ नया भी ट्राई करते जाऊँगी। चलो, इससे मेरे ट्रीज ब्रोकली जैसे तो नहीं दिखेंगे। नो आर्ट स्कूल, जस्ट प्रैक्टिस, मिस्टेक्स एंड प्रिटी कलर्स। आपको भी नेचर प्यारा लगता है और मेरे साथ वाटर कलर पेंटिंग सीखना चाहते हैं, इवन आपने पेंट ब्रश कभी नहीं पकड़ा है, तो आप राइट प्लेस पे हो। सीख लोगे।